राजेश के वहाँ पे देखा है भाई साहब। कार्ड पकड़ा है तुम्हारे उन फराक, जो फराक नगर के प्रधान जी है ना, वे जिन नेपाल हुआ के भैया, सबके कार्ड उन्हें देखा है हम। अरे तो भैया ताऊ जी, हाँ ताऊ जी कहने लगे भाई यार पूनम के यहाँ जाएंगे, उनके ज़रूर जाना पूनम बुआ के यहाँ। अरे भैया फूफा ने कल कल फूफा क्या ना उन्हें, हाँ वे बाहर ही मिल गया मैं ऊपर गली के बाहर उजाड़ते हुए, फिर हम उनके उल्टे गए घर, गली घर वाली गली में, बीडी सी गली है ना वो, उसमें। और वहाँ एक अम्मा बैठी बाहर उनके घर के चौंतरे पे को। हाँ तो वहीं उसकी साक्षी की। हाँ तो उन